ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਾਫਿਲਾ ਟੁਰਨ ਲੱਗਾ ਵੀਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਵੇਖ ਕੇ ਤੜਪ ਕੇ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀਰਾ ਕਦੇ ਮਦੀਨਾ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦਫ਼ਨ ਕਰਕੇ ਕਬਰ ਬਣਾ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਅੱਜ ਵੀਰਾ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਵੀ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਪਰਦੇਸਨ ਕੈਦਨ ਬਣ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੌਜਵਾਨ ਕਾਫਿਲਾ ਕਰਬਲਾ ਚ ਟੁਰਿਆ ਸਾਰੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਵਿਖੜੀਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਵਾਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੌਜਵਾਨ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆਇਆ ਇੱਕ ਕਸਾਈ ਪਿਆ ਬੱਕਰੀ ਜ਼ਬਾ ਕਰਦਾ ਸੁਰੀ ਵੇਖ ਕੇ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕਸਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਨੌਜਵਾਨਾ ਰੋਣਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਦੱਸੇ ਬੱਕਰੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਨੂੰ ਮਸਲਾ ਯਾਦ ਜਾਨਵਰ ਜ਼ਬਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਕੇ ਕਰੀਦਾ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਕੇ ਜ਼ਬਾ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਨਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਉਹ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਕੇ ਜ਼ਬਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਬਗੈਰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਜ਼ਬਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بتحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم دے بعد عزیز القدر حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ واقعی کربلا آپ باب سماعت فرما رہے اج دا خطبہ جمعۃ المبارک محرم الحرام دا چکے آخری جمعۃ المبارک ہے تو سوال نال اسی اج اپنی بات نو اور اپنی گفتگو نو اپنی عنوان نو سمیٹ دئیے پھر انشاءاللہ العزیز آئندہ سال زندگی رہی تو اس موضوع تے پھر دیگر موضوعات تے گفتگو عرض کریں گے جدا خطبہ جمعۃ المبارک کربلا تو واپسی کہ قافلہ جدو مدینہ تو یہ بات تو کربلا کی میں پہنچیا یہ آپ نے سنیا ہن مدینہ تو کربلا سن کے تے کربلا تو مدینہ تک دبا کے آج سماعت کیجئے امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت دے بعد رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے خاندان دے خیمے نو یزیدیاں نے اگاں لگا دتیاں
حضرت امام علی رضا رضی اللہ تعالی عنہ تو کسی نے پوچھا حضور کربلا دے میدان وچ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نو کتنے زخم آئے کیونکہ روایات دے اندر مختلف تعداد ہے کسی نے آکھیا 72 زخم کسی نے 113 کسی نے 114 کسی نے 82 امام علی رضا رضی اللہ تعالی عنہ نے رو کے فرمایا بہتر ہے جنہ پوچھے انہیں عرض کی تھی حضور تسی نہ دسو تو کون دسے گا امام علی رضا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرما کے کربلا دے میدان میرے دادے حسین دے جسم اقدس دے اتنے اتنے زخم آئے سن جتنے قرآن دے حرف نے کچھ اندرونی کچھ ظاہری کچھ باطنی زخم سن حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ تو کسی نے عرض کی تھی کہ حضور امام علی مقام نو گھوڑے تو زمین تے تشریف لے اندر کتنی دیر لگی آپ نے ارشاد فرما 9 دقیقہ 9 منٹ لگے انہیں عرض کی تھی حضور 9 منٹ کیوں لگے گھوڑے تو زمین تک آندے 1 منٹ نہیں لگدا آپ نے ارشاد فرمایا کہ 9 منٹ تک میرا دادا حسین نہ گھوڑے تے سی تے نہ زمین تے سی حضور کتھے سن فرمایا 9 منٹ تک حسین یزیدی اپنے نیزیاں دیاں نوکاں تے چکے پھر دے رہے ایک دوسرے وال تے دوسرا تیسرے وال سٹدا سی پتہ نہیں جدو امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ دے جسم اقدس تے ظالم جو ظلم کر دے عمر گئے اس ویلے سیدہ زینب تے سیدہ سکینہ تے بی بی شہر بانو حضرت بی بی رباب تے حضرت ام کلثوم تے حضرت ام لیلہ کیویں تڑپدیاں ہون گیاں گرامی قدر حضرات کربلا دے بعد بھی ایک کربلا آئے او کربلا جڑی امام حسین دی بہن سیدہ زینب تے حضرت امام زین العابدین نے دیکھی خیمے نو اگا لگا دیتیاں مال غنیمت سمجھ کے ظالم لٹ رہے حتیٰ کہ تاریخ دی کتب وچ لکھیا کہ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہا امام علی مقام دی شہزادی تے چھوٹی صاحبزادی آپ دے کنہ دیاں بالیاں بھی کہ یزیدی کھچ کے لے گیا تے کنہ جو خون دا فوارہ نکل آیا نوجوانوں اج بعد لوگ کہندے نے کہ نہیں انہاں اگا نہیں سن لگائیاں مال نہیں سی لٹیا تو میں انہاں واسطے بس یہی عرض کراں گا کہ چور چوری کر کے کدوں مندا اے گرامی قدر حضرات امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ دی لاش اطہر نو جسم اقدس نو انہاں ظالماں نے اپنے گھوڑے دیاں ٹاپاں دے نال روند دتا جس قدر بے ادبی تے گستاخی ہو سکی بے حرمتی ہو سکی انہاں نواسے رسول دی کیتی نوجوانوں پر آو میں تو ہنو کربلا دے ایک ہور کردار عرض کراں جد امام علی مقام دی لاش مبارک دے اتے گھوڑے پہ یزیدیاں دے دوڑ دے سننا ادو سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کربلا دی تپ دی ریت اثر دی نماز پہیاں پڑھ دیاں سن پر میں سارے واقعے کربلا دا نچوڑ ایک جملے چرز کر دے ماں میں تو انہوں فلسفہ کربلا ایک جملے چا عرض کرنا جڑا امام زین العابدین نے فرمایا آپ نے فرمایا کہ ساڑا کافلہ مدینہ تو چلیا تے مکہ پہنچیا اسی مکہ تو ٹورے تھے کربلا آئے کربلا چا شہادتاں دے کے قیدی بن کے اسی کوفہ پہنچے ابن زیاد دربار چا نکلے قیدی بنا کے سانو دمشق ملک شام یزید دربار چا بھیجیا گیا اسی یزید قید خانے چا ویلا گزاریا فرما دینے کہ اسی ملک شام تو واپس مڑ کربلا تک آئے تے کربلا تو مڑ مدینے آئے فرما دینے مدینے تو لے کے مڑ مدینے آمن تک انہ 6 مہینے بچ اسا کائنات دا ہر دکھ جیلیا مگر انہ 6 مہینے دے اندر میں اپنی پھپھو زینب رضی اللہ تعالی عنہا دا ایک تہجدی نماز دا سجدہ بھی چھٹدا نہیں ویکھیا پتہ چلیا جے امام حسین دے آخری سجدے نو لکھاں سلام نے نا تے لکھاں سلام نے زینب دے سجدیاں نو بھی جنہیں مدینہ تو لے کے مڑ آمن تک مدینہ آمن تک ایک تہجد دا سجدہ بھی نہ چھوڑیا
इतने दुखों के बावजूद लोगों ने एक गम अल्लाह ना करे आ जाए उन्होंने खुदा की जात तो शिकवे खत्म नहीं होते। पाक बाद बीबी ने रब की जात को शिकवा नहीं किया, सजदे कर रही। जिन्हें मौकों पर औरतें वैन कर दें ना उन्हें मौकों पर अली की बेटी सजदे भी कर दे सी। ग्रामी कदर हजरात खैमे लुटे गए, सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा असर की नमाज पढ़ रही, उधर इमाम हुसैन के लाशे मुबारक के घोड़े पे दौड़ते सलाम फेरिया ना, इधर सैयदा सकीना रो रही, इधर सलाम फेरिया, एक औरत पानी का प्याला लेके खड़ी है। असर की नमाज का वेला है, दस मुहर्रम का दिहाड़ा है। इमाम अली मुकाम का सारे अकदस नेदे दी नोक ते लटकाया गया। सैयदा ज़ैनब ने सकीना नु सीने लगाया, फरमा बेटी क्यों रो रही? अर्ज कर दी फुफो जान अब देखो कि यज़ीदी मेरे कन्ना दी बालियां भी उतार के लै गया। सैयदा ज़ैनब चुके सीने ना ला लिया, फरमाया बेटी सबर कर, साडे इम्तिहान मुकन वाले ने ते इन्हां दे इम्तिहान शुरू होने वाले ने। सैयदा ज़ैनब ने अपने बाएं जानब देखा ते औरत पानी का प्याला लैके खड़ी, सामने करके अर्ज करती, हजूर सैयदज़ादी मेरा पानी कबूल फरमा। पानी वेख के ना वीर की प्यास याद आ गई, प्याला हटा के फरमा दिया ने बीबी जा पानी ले जा, जेड़ी बहन का एडा सोहना वीर दुनिया तो प्यासा ही टुर जाए, उस बहन को पानी तो नहीं ना पीता जाता। फरमा दिया जा बीबी प्याला ले जा। औरत कह लगी हजूर मैं कोई बेगानी तो नहीं, मैं करबला के पहले शहीद हजरत होर की बीवी हाँ, खून दे के करबला च हिस्सा पा गया, मेरा पानी कबूल करो, मेरा करबला च हिस्सा पै जाए। सैयदा ज़ैनब ने पानी का प्याला पकड़िया ना तो ख्याल आया ज़ैनुलाबिदीन मेरे हुसैन का 14 साल का पुत्र आज 3 दिन का बुखार दे नाल बेहोश है, ते होवे ना ते मैं उन्हें पहले पानी ना पिलावा। सैयदा ज़ैनब पानी का प्याला लेके ज़ैनुलाबिदीन दे खैमे च आईयां, आके ज़ैनुलाबिदीन दा सिर गोदी च रख के फरमांदियां ने उठ वे पुत्रा तू यतीम हो गया है। ज़ैनुलाबिदीन दिया बुखार की शिद्दत नाल अखां ते नहीं खुलदियां, फरमांदे ने परदेसियां नाल प्यार करन वाले कौन है? फरमांदियां वे अखां खोल मैं तेरी फुफो ज़ैनब आई हूं। पानी दा प्याला ज़ैनुलाबिदीन दे लबां दे नाल लगाया, उस सैयदज़ादे ने प्याला हटाया ते फरमांदे ने फुफो जी तुसां पानी पीता के नहीं? फरमांदियां वे तू छोटा पहले तू पी लै। ज़ैनुलाबिदीन ने प्याला हटावा दिता, कहन लगे फुफी अम्मा जे पहले छोटियां ही पीना है फिर मेरी सकीना नु पिला दे, उते मेरे नाल भी छोटी है। सैयदा ज़ैनब प्याला लेके सकीना दे कोल आईया, लबा दे नाल प्याला लगाया, सकीना भी पानी दा प्याला हटा दिता ते कहन लगी फुफी अम्मा जे पानी पिलाना है मेरे वीर ज़ैनुलाबिदीन नु पिला दे, ओ बुखार दे नाल दिल दिल दे बेहोश है। सैयदा ज़ैनब फरमा दिया नी धीए मैं पानी लेके गई सां, वो कहंदा पहले छोटे पीन गए फिर वड्डे पीन गए, बेटी पहले तू पी ला तू छोटी है। सकीना ने पानी दा प्याला पकड़िया, ओ लोगों कलेजा फट जांदा है, इमाम हुसैन दी बेटी प्याला लेके करबला ते मैदान पर दौड़ पई। सैयदा ज़ैनब फरमा दिया नी सकीना नी किथे चली है? मुड़ के कह लगी फूफी अम्मा जे पहले छोटिया ही पीना है मैं अपने वीर असगर नू पिलान चली, उते मेरे नाल भी छोटा है। सकीना नू ठोकर लगी, पानी दा प्याला करबला दी तपदी रेत डुल गया, करबला दी रेत पानी पी लिया। तेरे हुसैन दी सकीना मुड़ प्यासी रह गई। मियां साहब फरमांदे ने ए ताकत हुंदिया ओना जोर नहीं लाया, वो बैठे मन रजाई दुनिया उतो प्यासे टुर गए, ये दीन दुनिया दे साई। ज़ैनब जाके सकीना ने चुके गोदी च लटा लिया। नौजवानों करबला दे मैदान च निकल निकल अंधेरा छावन लग पिया। 11 मुहर्रम दी रात सैयदा ज़ैनब फरमा दिया मैं मगरिब दी नमाज पढ़ी ना,
फरमा दिया कि अंधेरा छा रहा तो मैं ख्याल आया कि मेरे वीर हुसैन ने आखिरी जुमला आख्या सी मेरी सकीना का ख्याल रखा जी शाम हो रही थे सकीना अज बड़ी रातां दी सुती नहीं थी मैनू लटा ना देवा आ फरमा दिया मैं एक दो तीन खेमे च गई सकीना कितने वे आवाजा दे रही सकीना बेटी सकीना सकीना किधरे नदरी नाई थे इधर रात अंधेरी ते गैर हो गई थे इशा दी नमाज दा वेला हो गया सकीना नदरी नहीं आ रही सैयदा ज़ैनब हर पासे सकीना नु तलाश कर दिया फिर दिया औलादा वाले हो ते दिया वाले हो बच्चे ते साडे भी बड़े लाडले पर एडे लाडले ते नहीं ना जेडे हुसैन दे लाडले सन ओ मदीने दी छोटी बच्ची शहजादी सी ओ बाप दी गोदे च ते मां दे सीने ते पलन वाली जिन्हें कद दुख वेखे नहीं सन ओ मदीने दीआं औरतां जिहदे कदमां दे बोसे लैंदीआं सन उस निक्की जी बच्ची नूं करबला च किहड़ा किहड़ा दुख जिहड़ा नहीं वेखना पिया सैयदा ज़ैनब फरमा दिया रात अद्धी दे करीब हो गई ते सकीना नदरी नहीं आ रही आ फरमा दिया मैनूं अचानक ख्याल आया वेखा करबला विच ना आवे सकीना ने अपने बाबा दी लाश नूं कदमां नूं जप मारे ते सकीना अपने बाबा दे कदमां च लेटी है सैयदा ज़ैनब फरमांदियां नी सकीना दीदी इत्थे की पई करनी है कह लगी फुफी अम्मा तेनों पता मैं बाबा दे सीने ते सौंदी रही हूं मैं बाबा दे सीने ते सौ नहीं सा फरमाया नी सीने ते सौन वाली है नी कदमां च की पई करनी है कह लगी फुफी अम्मा सीना ते तीरा नाल छलनी हो गया है सीना ते बाबा दा मिलिया कोई नहीं बाबा दे कदमां च लेट गईयां सैयदा ज़ैनब सीने ना लांगे खेमे बल टुर पईयां सकीना मुड़ के कहन लगी बाबा खेमे च फिर जावांगी ये वादा करो सीने ते सुलाउन आया करोगे सैयदा ज़ैनब रोदियां खेमे वाले जा रही फरमा दिया ने शाला मरन ना के वीर किसे दे तेना होन निमानिया देना किस बैन दा वीर न कोई उस की दुनिया तो लेना सैयदा ज़ैनब फरमा दिया मैनू ख्याल आया ये जंगल भी आबाद सादिया लाशा नु जानवर आके नुकसान ना देवे नौजवानों से बीबी दा मैं की हौसला सुनावा अली दी बेटी ने तलवार पकड़ ली आके लाशा कठिया करके इकहत्तर लाशा का ढेर लगा लिया नौजवान जड़े वेले इमामे अली मुकाम का जिसम ले आके रखे आए बहत्तर लाशा पूरी हो गई सैयदा ज़ैनब तलवार पकड़ के पैरा पिया दे दिया ने अधी रातों रात डल गई अचानक फरमा दिया मैं वेखे एक सुतर सवार परदा ते नकाब करके आ रहे आओ फरमा दिया मैं आने वाले आओ बेदरा ध्यान ले आवी अगे नबी दे शेर सुते ने आने वाले वेख के आख्या बीवी निकिया निकिया दो लाशा कि ने फरमा दिया मैं परदेसा के पुत्रों दिया लाशा ने उन्हें पूछया आ दो लाशा कि ने फरमा दिया मेरे वीर हुसैन के पुत्रों दिया लाशा ने उन्हें आख्या कौन ने नाने दे ते कुरान पढ़ी जा रहे हैं फरमा दिया मैं परदेसा का वीर हुसैन नौजवान आने वाला टुरदा जा रहा फरमा दिया मैं साडे हाल पुछन वाले जल्दी वारी दस जा तू कौन है उन्हें अपने चेहरे तू नकाब बटाया सैयदा वे के हैरान रह गई फरमाया तुद गरीब दा नाना बचड़ी तेरा पैरा वेखन आया उस वेले किथे सनाना जदों असगर गया तरहाया ये लंबी रात पिछोड़े वाली ते गुजरी सै
फरियादी खबर ले आवे कौन मुहम्मद के सजना दूर के आती जवानों जिंदाबाद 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 मैं नहीं पता करबला दी ग्यारहवीं रात जैनब ते सकीना ने किवें इमाम अली मुकाम दे बाज गुजारी बस लंबी रात विछोड़े वाली गुजरी सहे वरियां दी विछोड़े दिए लम्हे लंबे हो जाते ना वसर दियां रातां छोटियां हो जाती गुजरी सहे वरियां दी रात गुजरी जिवें गुजरी अगला दिन आया ना यजीदियां ने अपने खाने का एहतमाम करना सी उन्होंने इमाम हुसैन का एक ऊंट जबा किया ऊंट जबा करके जब सालन बना के दोपहर वेले खावन वास्ते यजीदी जालिम बैठे ना सारा सालन खून बन गया एक यजीदी इमाम ज़ैनुल आबिदीन नूं आके कोड़ा मारिया ते कोड़ा मार के कहन लगा तो साड़ी सारी मेहनत जाया कर दी तो सानू दस्या क्यों नहीं कि तेरा ऊंट बीमार सी आपने फरमाया मेरा ते कोई ऊंट बीमार नहीं कह लगा असा तेरा को ऊंट जबा करके सालन बनाया वो सारा सालन खून बन गया इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते ने ज़ालिमा मेरा केड़ा ऊंट जबा किया कह लगा वो जिहड़ा ऊंटां दी कतार च चौथे नंबर से सी मैं वह जबा किया इमाम ज़ैनुल आबिदीन की चीख निकल गई रो के फरमान लगे ज़ालिमा वो ऊंट जबा क्यों किया उहदे ते मैं कि ते मेरा वीर अली अकबर मदीने आया सैयदा ज़ैनब पुकार के फरमा दिया अकबर बेटा इन्हां ज़ालिमां नूं कह दे कि अल्लाह की तकदीर दे हुन कानून ते फितरत दे कायदे बदल गए असां जिन्नियां कुरबानियां देनियां सन दे लईआं हुण रब ने हुसैन दा को ऊंट ते जानवर भी जबा नहीं होण देना हुण जबा होण दीआं वारियां तुहाडीआं जे तैयारी कर लो तीन दिन यजीदी करबला दे मैदान च रहे नौजवानों तीन दिन के बाद इन्होंने अपन लाशों से दफन कर लिया उन्होंने जनाजे भी फड़े मगर जी इमाम अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ते आप दे रूफ़ाक़ा दी लाशा सन ना उवें करबला दे मैदान च बिखरिया पईआं एक रवायत मैं पढ़िया कि करबला दे करीब एक गाँव सी दस दिन के बाद या कुछ दिन के बाद उस गाँव वाले आके तो इमाम अली मुकाम ते आप दे दीगर रूफ़ाक़ा दी लाशा नूं बड़े अदब ते इहतराम नाल दफन किया मगर दूसरी रवायत पढ़ के ते कलेजा निकल जाता है तीन महीने बाद जब इमाम अली मुकाम ते सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इमाम अली मुकाम की बहन ते हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन तीन महीने बाद यजीद दे कैद खाने च छुट के वापस करबला च गुजर के मदीने गए ना ते लाशा अजे भी करबला दे मैदान च बिखरिया पईआं सन तीन महीने बाद सैयदा ज़ैनब ते इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने लाशा अपनियां पहचान पहचान के ते सर नाल रख के दफन कीतियां गिरामी कदर हजरात इस कदर जुलम मेरे इमाम दी मेरे नबी दी आल ते करबला दे मैदान च कीते गए मैं देने जे पढ़िया करना ज़माने में सितम लाखों हुए लाखों सितम हो गए ज़माने में सितम लाखों हुए लाखों सितम हो गए मगर जो आल अहमद पर हुए ऐसे भी कम हो गए मगर जो आल अहमद पर हुए ऐसे भी कम हो गए तीन दिन के बाद इन्ह रसूलुल्लाह दी बेटियां कैदन बना लिया इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 14 साल की उम्र हो दुखां दे पहाड़ होण परदादार मुस्तफा दी बेटियां नाल होवन नौजवानों
ऊंटा की कितार बना ली गई। इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पैरों च बेड़िया ते हाथों च हथ कड़ियां पाई गई। आप के गले में लोहे का तौक डालिया गया। एक हाथ के अंदर ऊंटा की मुहार फड़ा दी, एक हाथ च बाप के सिर वाला नेजा पकड़ा दिता। खून बाप के सिर में पुत्र के चेहरे से कपड़िया से पे डिग दे। पिछे जाती मार देने ते परदादार बीबी ने, अगे जाती मार देने ते कूफे जाने, ते कूफे तो मुल के शाम तक पैदल जाने। 14 साल दी अजे उठती जवानी ज़ैनुल आबिदीन दी, ते इतने इम्तिहान। नौजवानों, सैयदा ज़ैनब नू कैदर बना के जदों ऊंटा दियां पुश्तां ते बिठाया गया ना, ते ज़ालिमां ने ऊंटा दे उत्ते कोई पलान भी नहीं रखिया, गद्दी भी ना रखी। हालांकि जिन्हें देखा कि ऊंट की सवारी की जाए उसके पलान रखे जाते, एक डोली बना के रखी जाती है फिर सवारी आती है, पर इन्हें ज़ालिमां कोई पलान भी नहीं रखा। ऊंटा दी नगियां पुश्ता ते रसूलुल्लाह दी बेटियां बिठाया कि इन्हों हड्डियां चुभन, इन्हों दर्द हो, तकलीफ हो। आखिरी ऊंट ते हजरत सकीना बैठी, मेरे इमाम की बेटी। जब काफिला टुरन लगा ना, सैयदा ज़ैनब फरमा दिया, ज़ैनुल आबिदीन बेटा इन ज़ालिमां नूं कह के जांदे जांदे जरा मेरे वीर दे कोलों गुजरे जे मैं जांदी बारी वीर नाल गल करनी है। नौजवानों मैं केड़ा रंग देवां बीबी ज़ैनब कैदन बन के शाम वाले जदों चली कब गया सी अर्श खुदा दा नाले कबर रसूल दी हली। सैयदा ज़ैनब जड़े वेले काफिला टुरन लगा वीर दे कोलों गुजरिया, अपने वीर दा लाशा वे के तड़प के फरमा दिया ने, वीरा कदे मदीना आंदो मैं तेनू सोने तरीके ना दफन करके कबर बना के जांदी। अज वीरा अपनी भैन नू माफ कर देवी, मैं ते आप परदेसन कैदन बन के जा रही हूं। नौजवान काफिला करबला च टुरिया, सारियां लाशा बिखरिया छड़ के करबला वाले जा रहे। नौजवान रात अंदर एक बाजार आया, एक कसाई पे बकरी जबा कर दाए, सुनी वे के ज़ैनुल आबिदीन रोन लग पे। कसाई कहता नौजवान रोना क्यों है, फरमाया दसे बकरी नू पानी पिलाए के नहीं। कह लगा मैनू मसला याद, जानवर जबा करन तू पहले पानी पिला के करी दे, इनू मैं पानी पिला के जबा पे करना। फरमा दे ज़ालिमो ओ जानवरों नू पानी पिला के जबा कर दे, सानू बगैर पानी दे जबा कर दिता। फरमा सानू प्यासा ही जबा कर दिता। नौजवान काफिला टुरदा जा रहा, यजीद ने शहरां च ऐलान करा दिता, साडी हुकूमत दे मादला बागी आ रहे ने, इन्हां दा इस्तकबाल करो। यजीद दसना चाहता है जेड़ा मेरी हुकूमत ना बगावत करेगा ओदा मैं आ हाल करांगा। लोगों नू पता ही नहीं नबी दियां बेटियां आ रही। नौजवान अगली रात ही काफिला तुरदा जा रहा, सकीना अपने पिछले ऊंट ते बह के कदे उठती है कदे ऊंट ते बह के बाबा दा चेहरा वेखदी है। ओ दूर बाबा दे चेहरे वाला नेज़ा है, ओ जड़ी सारी सारी रात बाप दा मुंह चुमन वाली बेटी है। अज बाबा दा चेहरा बड़ी दूर तो नजरी आ रहा है। जेड़े वेले 12 मुहर्रम दी जवानों 15 मुहर्रम दी रात आई, सैयदा सकीना फरमा दिया ने चेहरा नजरी ना आया वे, अंधेरा छा गए मैनु बाप नजरी ना आया वे। सकीना उठते उठ के खलो गई, नाले उचिया होके वेख दिए किधरे बाबा दा चेहरा नजरी आ जाए। मैं अपनिया दिया ते पुत्रां दे मुँह चुमन वालो, वो कैसा वेला होवेगा, हुसैन दी बेटी बाप दा चेहरा वेखन वास्ते पई तरसदी है। अचानक एक यजीदी ने मुंह ते थप्पड़ मारिया, सकीना रात वेला ऊंट जमीन ते डिग पई। काफिला टुरदा जा रहा टुरदा जा रहा, थोड़ी दूर जाके इमाम हुसैन दे सिर वाला नेजा जमीन च खुब गया। यजीदियां बड़ा जोर लगाया, नेजा उखड़दा नहीं। एक यजीदी ने आके ज़ैनुल आबिदीन नूं कोड़ा मारिया, कह लगा पुछे अपने पाप कोल टुरदा क्यों नहीं। ज़ैनुल आबिदीन ने हथ जोड़ ले, कह लगे बाबा कोड़े नहीं
खादे जांदे हैं तो सुटर दे क्यों नहीं मेरे इमाम दे लब हिले फरमाया पुत्रा कि मैं टुरा मेरी सकीना डिग पई है मेरी सकीना हिंड तो डिग पई है कि मां मैं जन लाभ दीन फरमा देने दौड़ के देखिया सकीना किथे रह गई है सैयद ज़ैनब काफिले दे पीछे दौड़ दिया आ रही देखिया अदी रात बेला है सकीना रेत लेटी रो के पई आख दी है वे अकबर वीरा मैनू ले जाओ मेरे चाचा पास मैनू नाल ले जाओ जन लाभ दीन वीरा नाल ले जाओ किसी ने ना सुनी ते रो के कहन लगी बाबा तेरी सकीना डिग पई है तुसी ठहर जाओ सैयदा ज़ैनब जे चुके सीने नाल लाया फरमाया नी सकीना बेटी क्यों पई रोनी है दर्द की दी बबिया माइक यजीदी ने मैनू थप्पड़ मार के सुटे आए सैयदा ज़ैनब सकीना ने अपने ऊंट ते ले आईया गोदी च लटा के थपकी दे के फरमा दिया ने दिए दो चार दिन होर सबर कर ले कयामत तक मेरे नाने दी उम्मत तेरे नाम दे लंगर बनदी रवेगी तेरे नाम दिया पानी दिया सबीलां बड़िया जानगिया के जिन्ना दुखा विच किले पर राती ते सुखियां नाथ पारे दुख कबूल मुहम्मद बख्शा रादी रैन प्यारे झिड़क मार दे बच्चा बड़े नाद ना कहिंदा मैं अपने अबू नूं दसांगा किनू दसे जिदा बाप ही कोई नहीं ओ यतीम किनू दसे अपना बाप जिंदा होवे ते इंज लगदा जिवे सारे बाजार दे खिलौने मेरे ने पता नहीं सकीना दे नाल वाकई करबला च की गुजरी बस नौजवान काफिला टुरदा जा रहा रस्ते दे अंदर एक शहर आया बाद ने लिखिया के कूफा शहर सी कमाई वडेरी ना सुखी रोटी दे दो टुकर लेके ते सैयद ज़ैनब दे कोल आई ते आके कह दी ये बेटी परदेसां लगनी है कैदन लगनी है ते भुखी ते प्यासी भी लगनी है कैदियां नु खिलाना कुरान दा हुक्म है ते ऐ लै खाना खा लै मैं गरीब नहीं आ ते मेरी इस कोल सुखी रोटी दे टुकर ने खा लै तड़प जाओगे मेरा जुमला सुन के ओ ओ ओ ज़ैनब जड़ी कदे शहजादी बन के कूफे आई सी जदों इमाम मौला अली रजी अल्लाह तआला अनहु खलीफतुल मोमिनीन ते अमीरुल मोमिनीन बने ते आपने दारुल खिलाफा कूफे नु बनाया ते सैयदा ज़ैनब इस दरवाजे ते ना गलियां च शहजादी बन के गुजरी लोगा फुल्लां दे नाल इस्तकबाल कीता अली दी बेटी आई अज गली भी होई ये बाजार भी होई ये दरवाजा भी होई उथे फुल्लां नाल इस्तकबाल इना गलियां च अज शहजादी कैदन बन के गुजर ते लोग खजूरा पे सट देने तरस खा के छुहारे पे सट देने तरस खा के क्योंकि उन्होंने ते पता ही नहीं ना कि मोहम्मद दियां बेटियां आ रही हैं माई सुखी रोटी दे टुकर पेश की कर सैयदा ज़ैनब वो औरत जड़ी मदीने दी सब तो अमीर औरत सी इना दे शौहर हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर मदीने दे सब तो अमीर ताजर सन सखावत इन्नी कर दिया सन कि इमाम हुसैन वर्गे सखी ने भी अखना बहन ज़ैनब थोड़ी सखावत कर दिया कर अपने बच्चे लिए भी कुछ जोड़ के रख ते आपने फरमाना
सुनिया मैनू इंज लगता जिम्मे रब मैं देंदा ही वंडन वास्ते एडी आप सखी आवे पर खुफे दे अंदर परदेसां च जदों माई ने सुखी रोटी दे टुकर अगे कीते ना ते सैयदा ज़ैनब रो पईआं ते हटा के फरमा दिया अम्मा असी मंगन वाले नहीं असी वंडन वाले असी वंडन वाले जदों आप बोलिया ना ते माई कह दिए नहीं धीए तू कौन है कौन है कौन है सैयदा ज़ैनब रो के फरमा दिया अम्मा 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 कह दिया ते परदेसियां दी जातां नहीं पुछी दिया माई कह लगी नहीं दिए मैं नहीं पुछदी मैनूं तेरा जो फातिमा पे नजर आउंदी तेरे विच मदीने वाली जारा दी आवाज आई है अजे ने महीने दे बाद मां दा नाम सुनया सैयदा ज़ैनब तड़के फरमा दिया ने उम्मा तू मदीने वाली फातिमा नु किवें जाननी है कह लगी नी दी की दसां जदों मैं जवान सौ ते मैं मदीने वसदी रही हां सैयदा ज़ारा दे घर बर्तन धोंदी रही हां मैं नबी दी शहजादी दी नौकरानी रही हां रोके फरमा दिया मां दी दी कोई गल सुना दे ए माई कह लगी नी दी की दसा एक दिन नबी दी बेटी कुल बैठी रहा ते सैयदा फरमा दिया ने बीबी तू केड़े शहर दे रहन वाली है मैं क्या सैयदा मैं कूफे दी रहन वाली हां कूफे दा नाम सुन के सैयदा रो पई हां फरमा दिया ने बीबी कदे बेला आवेगा तेरे कूफे दिया गलियां जिक काफिला गुजरेगा ओना परदेसियां नु पानी पिला देवी ओना परदेसियां नु खाना खिला देवी अज सुखी रोटी दे टुकर ही लेके आई आई सैयदा ज़ैनब नु कहन लगी ओ एडे सोने दिहाड़े सन सैयदा ज़ारा दी एक छोटी जी बची सी ओदा नाम ज़ैनब सी नानू लोरियां देंदी रही सैयदा ज़ैनब रो के फरमा दिया ने अम्मा मेरे चूहे में फातिमा नजरी नहीं आती मैं ओई ज़ारा दी बेटी ज़ैनब मई चीखा मार के रो पई ते कहन लगी रब्बा जिंदगी च केड़ा दिन वखा आई एदे ते पहले मैं मर जांदी एदे नबी दियां शहजादियां सन इन्हां दा बाजारां च कदे किसे नाम नहीं सी लिया लोग हया करदे सन ए कितने बेहया यजीदी ने जिन्हां दा नाम बाजारां च नहीं सी लिया जांदा ओना नबी दियां बेटियां नूं बाजारां च लै आए ए माई रो के कहन लगी सैयदा मैनूं जांदी वारी माफ कर दे मेरे कूफे दे लोगां इंज कर ले आए सैयदा मेरे लिए दुआ कर दे सैयदा ज़ैनब ने झोली फैला के अर्ज की रबा परदेसां च इस महीने साडियां मेहमान नवाजियां कीतियां ने जदों कियामत दा दिन आवे हशर दे मैदान दे अंदर ए माई नूं साडा परौना समझ के माफ कर देवी माई ने चीख मारी सैयदा ज़ैनब दे कदमां ते डिगी माई दी रूह परवाज कर गई ए मलक जिन्ना थी शर्मा कर दे ए रब कर आए फटे आयां कैदी बन के सामन चलियां ओ अली दियां जानियां बच्चा ना रो क्योंकि पता ही नहीं ना कि नबी दी आल ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਨਬੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਬਾਬਾ ਕਹਿ ਲਗਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਰੋ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕੱਲਾ ਖਿਆਦੀ ਬਣਿਆ
अल्लाह के नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम भी ते कैदी बने सन इमाम ज़ैनुलाबिदीन फरमाते ने बाबा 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 मेरी ते यूसुफ दी कैद च फर्क भी ते बड़ा नी ते बड़ा नी ते बड़ा नी ते बड़ा नी ते बड़ा आपले फरमा कुरान गवाह है गवाह है गवाह है अल्लाह दे नबी हजरत यूसुफ यकूब दा एक यूसुफ विछड़या ते अल्लाह कुरान च फरमांदा वा बियदत अईनाहु मिनल हुज़्न अल्लाह फरमांदा पुत्र दे गम च रो रो के ते बाप दी अखां ही नबीना हो गईयां फरमांदे ने मेनू कहना रोवा ना यकूब दा ते एक यूसुफ विछड़िया सी मेरे ते सारे यूसुफ ही विछड़ गए फरमाए मेरे सारे यूसुफ विछड़ गए नौजवान मैं केड़ा रंग देवा किसे पूछे आखे दिया क्यों रोना आबे दखे आए गल्ला दिल दिया ने ओदिया धिया ने कैदी नाल मेरे जिद नौ दिया बागा मिल दिया उने ओदिया धिया ने कैदी नाल मेरे जिद नौ दिया बागा मिल दिया ने बाबा समझ गया नाम ते करीब आके कहन लगा पुत्र नबी भी कैदी बड़े तू भी कैदी है पर रो ते ना ना हजरत इमाम ज़ैनुलाबिदीन फरमान लगे बाबा मैं क्यों ना रोवा फरमा देने कैद यूसुफ दी ते कैद आबिदी दी इस विच फर्क है हजारों यूसुफ कैद इकला होया तेरे नाल ने पर्दे दारा फिर 40 साल पिछों यूसुफ मिल पिया पाप ते पाया रोज अशरती ओ लोगों दे गया ए मेरा बाप जुदाया कुफे दा बाजार यजीद ने आख्या तमाशा वेखण वास्ते आओ माजरला लोग छतां ते खड़े एक यहया नाम दा यहूदी अपने मकान दी छत ते बैठ के तौरात दी तिलावत पिया करे ओदे कन्ना विच ना अचानक कुरान दी आवाज आई थोड़ा जिहा उच्चा सुभान अल्लाह बोलिया उन्हें दाएं बाएं वेखिया एडी लज्जत ना कौन पे कुरान पढ़ दे उन तौरात पढ़ना ते भूल गई उन्हें दाएं बाएं वेखिया एडी सोहनी आवाज ते कुरान दी तिलावत उन्हें वेख्या कि मकान की छत के बिल्कुल बराबर एक सर जा रहे गली ओदे लब हिल रहे ने ते कुरान दी आयत दी आवाज आई ओ आयत केड़ी पढ़ा ओ सरे हुसैन जा रहे ते कुरान मजीद दी तिलावत दी आवाज लबा विच आ रही आवाज लबा चो आ रही बस यालम الذين ظلموا ايام القلب ينقلبون या यहूदी ने दौड़ के गली वाला के छत तो वेखे आओ वेखे ओदी चीख निकल गई ये सारे नेदे ते लटकिया है नीचे तन ते वजूद कोई नहीं लब हिल रे कुरान पढ़न दी आवाज आ रही दौड़ के गली जा के ज़ैनुलाबिदीन दे सामने हाथ जोड़े कहन लगा ए कौन है केड़ा नेदे दी नोक ते कुरान पढ़ी जा रहा हूं फरमाया ए मेरा बाबा हुसैन मदीने वाले मोहम्मद दूसरा नौजवान यहूदी रोई जा रहा है लगा सारी जिंदगी तौरात पड़ी है और लज्जत नहीं आई जड़ी ए कोल कुरान सुन के लज्जत आई है कह लगा मन गया तेरा नाना सच्चा नबी है सुने तेरा नाने का कलमा पढ़ाया अज इमाम ज़ैनुलाबिदीन ने या नु कलमा पढ़ाया या अपने कबीले का सरदार सी उन्हें आख्या आओ कबीले वाले आओ आओ मेरे मुर्शिद ने इन
यजीदियां मेरे मुर्शदा ते जुलम कीता है आओ दर अपनियां जाना मुर्शद कुर्बान करिए ओ नौ मुस्लिम यहीयान अपना कबीला लिया यजीदियां ते हमला कर दिता यजीदियां दे अंदर नौजवानों लड़दा तरिया गया कुछ दौड़ के कुछ मर गए अचानक याया दे ने दे जगिसे ने दा मारे आओ उन्हें इमाम ज़ैनुल आबिदीन दे कदमा दे सिर रखे आओ के हुसैन दे सिर वल वे के कहन लगा लै सजना असा तोड़ नहीं पाई के जान तेरे ना लाई जे तू राधी हो जावे ते मिल गई कुल खुदाई यजीद ने हुक्म दिता कि हुन बाजारा चो ना गुजरियो किधरे बगावत ना हो जाए यहिया जी तरह किधरे होर कोई हमला ना कर दे लोगों ने पता ना लग जाए कि इधर मुहम्मद दी बेटियां कैदर बन के आ रही हैं किधरे मेरी हुकूमत खतरे च ना पै जाए नौजवान गुजर रहे थे एक जगह ना कोई कारी कुरान पे पढ़े तवज्जो है ये तुसा सुनिया ना कि इमाम हुसैन ने दे ते कुरान पढ़िया ने दे ते कुरान पढ़िया ने दे ये सुन दे आ रहे हो वो आई आयत सी जड़ी मैं पढ़ी है जड़ी इमाम अली मुकाम ने दे दी नोक ते पढ़ के दसिया लोगो कुरान ते सिर्फ कहंदा ना शहीद जिंदा है तुहानू पता नहीं किवें जिंदा है तुसी कहंदे हो मरदा ते आप वेख जिंदा किवें आयत कुरान दी ने दे दी नोक ते पढ़ के दसिया नाना सच्चा नबी है मैं भी जिंदा भी जे ते शहीद भी जे इंज जिंदा जे शहीद इमाम अली मुकाम दा काफिला गुजर रहा एक कुरान दे कारी ने कुरान दी आयत पढ़ी वो आयत पढ़ दिया कहंदा है अम हसिब अन अस्हाब अल कहफ वर रकीम कानो मिन आयातिना अजबा वो जद सूरे कहफ दी आयत पहुंचे ना अम हसिब अन अस्हाब अल कहफ वर रकीम कानो मिन आयातिना अजबा के अस्हाब कहफ अल्लाह दी निशानियां सन क्यों वो 309 साल सुते रहे ते फिर उठे अल्लाह फरमादा ओ मेरी निशानी सन ओ असहाबे का मेरी निशानी सन अचानक इमाम हुसैन दे लब हिले ते आप दे लब चो आवाज आई अजब मिन असहाबिल काफे कतली व हमली फरमाया असहाबे काफ नालो मेरा किस्सा बहुता अजीब नहीं मैनू कतल भी कर दिता गया ते मेरा सिर नेदे दी नोक ते लटकाव के भी लेके जा रहे ने फरमाया असहाबे काफ जिंदा सन फिर जिंदा होए उन्हां दे जिस्म भी मौजूद सन रूहां भी मौजूद सन इत्थे जिस्म भी कोई नहीं रूह भी कोई नहीं ते सिर कुरान पे पढ़दा है फरमाया आजब मिन असहाबिल कहफे कतली व हमली मेरे इमाम दे लबा चो आवाज आई कारी सुन के हैरान रह गया उन्हें कुरान बंद किया कहन लगा मैं भी कारी हाँ पर तेरे वर्गा कारी मां जमे कोई नेदे दी नोक ते कुरान पढ़ने वाले गिरामी कदर हजरात काफिला गुजरिया इबने ज़ियाद दे दरबार च पहुंचिया कूफे इबने ज़ियाद ने हुक्म दिता कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन एक कौन है नौजवान उन्हें आख्या अली का पुत्र ते हुसैन का पुत्र इबने ज़ियाद ने आख्या ए किवें बच गए इन्हें भी कतल करो कतल करो कतल करो बाद रिवायत चाहता कि हजरत बीबी उम्मे कुलसूम सामने आ गई बाद चाहता हजरत बीबी ज़ैनब आ गई उस वे सैयदा ज़ैनब ने खुतबा इरशाद फरमा कूफे दे अंदर अगर मैं खुतबा अर्ज करा तो इतना शानदार खुतबा ती अली दी होवे तरबियत ज़हरा पाक दी होवे यार बहन हुसैन ते हसन दी होवे ते शेरे खुदा इलम दे शहर दे दरवाजे दी बेटी होवे उन्हें किवें दा खुतबा दिता होगा लोगों दी सुन के चीखा निकल गई जे मैं अल्फाज अर्ज करा तो मेरे को वक्त नहीं इतना सैयदा ज़ैनब सामने आके फरमान लगी ज़ालिमा इबने साद तो जितना इबने ज़ियाद ज़ुल्म करना सी करबला च कर लिया मैं नहीं बोली रब दी तकदीर समझ के एक ही ज़ैनुल आबिदीन बचे है ਇਹਦੇ ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਨਸਲ ਚੱਲਣੀ ਹੈ ਆ ਫਰਮਾਦੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਨਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬੋਲੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂਗੀ ਤੇ ਇੰਜ ਦੀ ਬਦਦੁਆ ਕਰਾਂਗੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆਮਤ ਕਦੋਂ ਆਉਣੀ ਹੈ ਪਰ ਅੱਜ ਹੀ ਆ ਜਾਵੇਗੀ
इस जज्बे ना सैयदा ज़ैनब ने इब्ने ज़ियाद दरबार च धमकी लगाई, फरमा खबरदार जेको ज़ैनुल आबिदीन दे करीब भी आया। इब्ने ज़ियाद अपने करीबी साथियों कहन लगा मैं ते फूफी ते भतीजे दा प्यार वेख के हैरान रह गया, ए बीबी अपने भतीजे तो जान भी कुर्बान कर दिए। उन्हें आख्या के काफिला जल्दी करो, मुल्क शाम दमिश्क दे अंदर यजीद दे दरबार च भेज दियो। लो हुन कूफे तो दमिश्क तक जाने, दमिश्क मुल्क शाम दा शहर, गिरामी कदर हजरात कूफा इराक दा शहर। फिर दोबारा सफर शुरू हो गया, काफिले नु जंगलां चो लेके जा रहे। एक उस जंगल दे अंदर एक ईसाइयां दा गिरजा है, उस गिरजे दी दीवार दे नाल एक यजीदी जिहदा नाम सी अबुल खनूक। उहदी ड्यूटी लग गई कि अज हुसैन आले मुकाम ते इन्हां सारा दी हिफाजत तू करनी है, तो रात जगना है। उन्हें गिरजे दी दीवार दे नाल नेज़ा लगाया ते आप टेक लगाई ते उहदी भी अख लग गई। सारे यजीदी सुते, उन्हें ख्वाब विच वेख्या कि फरिश्ता दौड़दा आ रहा है ते लोगां नू कह रहा हट जाओ हट जाओ, नबी पाक अपने दुत्र नू मिलन आ रहे ने। अबुल खनूक कहंदा ख्वाब विच मैं भी उठ के खलो गया कि मैं भी नबी दा कलमा पढ़िया। फरिश्ते नू कहन लगा मैनू भी हुजूर दी ज़ियारत कराई, मैं भी मुसलमान हां। फरिश्ते जोर नाल थप्पड़ मारिया, कह लगा लानतिया नाले नबी दे पुत्रां नू मारना ते नाले ज़ियारत नबी दी मंगना। अख खुली ना अबुल खनूक दी, वेख्या सामने गिरजे दा पादरी खड़ा है, ओ हुसैन अली मुकाम दे लब्बां वल वेखी जा रहा। कह लगा कौन है? अबुल खनूक कह लगा जा जा बाबा, ए हुकूमत दा बागी है माज़ल्ला। ते पादरी कह लगा जिवें ओ कुरान पे पढ़दा ते जिवें ओदे चेहरे ते नूर है ना, ए मैनूं बागी नहीं लगदा, ए मैनूं मस्जिद नबी दा कोई नमाज़ी पिया लगदा है। कह लगा सच्ची दस कौन है? अबुल खनूक कह लगा किसे नूं दसी ना, ए साडे नबी दा दोतरा हुसैन है। उन्हें आख्या लानत तुहाडे ते। उन्हें आख्या असीं ईसाइयां साढ़े को हजरत ईसा अलैहि सलाम जेड़े गधे ते सवारी करते सन ना, उस गधे दा एक पैर दा खुर, उस खुर नूं असां जेड़े मुकाम ते रखे ना, वह मुकाम दा नाम है कनीसतुल हाफिर। एक कनीसा गिरजा है, कलीसा कह लो, कनीसा कह लो, गिरजा कह लो, माबद कह लो, इबादत खाना कह लो। कहंदा असीं हर साल उत्थे इंज ज़ियारत करन जाने जिवें तुसीं काबे दी ज़ियारत करन जांदे हो। वह कहंदा ज़ालिमा असीं ते ईसा दे गधे दे खुर दा अदब करिए, किड्डे लांती हो तुस अपने नबी दे दोतरे दा अदब नहीं कीता। कहन लगा मेरे को जो लैने लै लै, एक रात हुसैन दा सिर मैनू दे दे। उन्हें आख्या मैनू सारी दौलत दे दे। कहन लगा मैं अज तक 10,000, एक रवाज 80,000 दिरहम जोड़ के रखे, वो सारे तेरे, बस अज दी रात हुसैन दा सिर मैनू दे दे। उन्हें ख्याल आया कि असा तो दौलत की खातर हुसैन शहीद कर दिते, जे 80,000 दिरहम या 10,000 दिरहम एक रात दे मिल जावे तो होर की चाहिए। उन्हें इमामे हुसैन का सिर दिता। वह पादरी सारे अकदस लैके अपने गिरजाघर के अंदर गया, अपने सारे घर वाले इकट्ठा कर लिया। इमामे हुसैन दी जुल्फां चो करबला दी रेत साफ की, चेहरे अनवर धोया, खून साफ करके ना उन्हें थाल च इमामे हुसैन का सिर रख के सामने, ते आप दुजानू होके सारे घर वाले बैठ गए। सारी रात इमामे हुसैन कुरान पढ़ते रहे, वो सुनते रहे। सुबह हुई तो उन्हें दरवाजा खड़काया, अबुल खनूक कहने लगा सौदा खत्म हो गया, रात मुक गई, सर वापस करो। उन्हें 10,000 या 80,000 दिरहम भी दिते, नाल ही मामे हुसैन का सिर भी दिता, ते नाल नबी का कलमा भी पिया पढ़ी जावे। उन्हें आख्या तू नबी का कलमा क्यों पढ़िया है? उन्हें आख्या जालमा तुसा कलमा पढ़ के सिर उतारिया है, असा लत्था सिर ते कोल कुरान सुन के कलमा पढ़ लिया। उन्हें आख्या तू तो होरे किदे कोल पढ़िया, पर मैनू राती हुसैन का नाना आप पढ़ा के गया है, आप पढ़ा के गया। अगले जंगल चाहे ना, मैं हूँ इख्तिसार नाल अर्ज करा। खौली यजीद दा फौजी सी, बहुत जालिम, बाद ने लिखे शिमर, बाद ने खौली दे मुतलक के वाक्य लिखे। इब्ने साद नूं कहन लगा कि ए जंगल दे करीब ही मेरा गांव है, अगर इजाजत देवे ते अज रात मैं अपने घर ना गुजार के आवां, बड़े दिन गुजर के मैं बच्चियां नूं मिलिया नहीं, मिलिया नहीं, मिलिया नहीं, मिलिया नहीं। इब्ने साद कहन लगा कि किधरे बगावत ना हो जाए, सिर हुसैन दा सर भी नाल लै जा, हिफाजत रहेगी। खौली अद्धी रात वेले घर पहुंचा तो उहदी बीवी बच्चे सुते, उन्हें सरे हुसैन नूं लैके ना ते तंदूर दा ढक्कन उठा के तंदूर दे विच रख दित्ता। आप जाके लेट गया, सो गया, सो गया, सो गया। उहदी बीवी बड़ी नेक औरत सी, उठी, उठी, उन्हें वेख्या कि
के तंदूर दे विचो सराख दे विचो आग दे शोले पे निकल दे पे निकल दे पे निकल दे पे ओ तहज्जुद पढ़न उठी उन्हें ख्याल की ताकि मैं ते तंदूर बुझा के सुती सा ए आग क्यों आग क्यों उन्हें आके ढक्कन उठाया ते देखा आग नहीं ए हुसैन दे मथे दा नूर है उन्हें तंदूर दे अंदर देखिया का बकरी दुनिया आबाद है तंदूर दे अंदर सैयदा जरा अपने पुत्र दा माता जम के रो रही हो हजरत बीबी मरियम आईया बीबी सारा आईया बीबी खदीजा आईया हजरत बीबी खदीजा तुल कुबरा भी रो रही हो ओ जालिमा जालिम दी बीबी ने जिस वेले ईमानदार वेखया अपने शौहर दे जाके मुंह ते थप्पड़ मारया हड़बड़ा के उठे आओ कहन लगी वे जालिमा किथों आए कहन लगा मेनू लेटण दे मैं बड़े दिनां दा थक आया आओ कहन लगी वे जालिमा वेख जड़ा जुलम करके आया है कभी दी बेटी पे रोंदी आओ वेख अमल खदीजा पे रोंदिया नी कहन लगा तेनू की पता है वे कौन है कहन लगी वे जालिमा मैं जाननी है कौन है कहन लगा तू कि मैं जाननी है कहन लगी पिछले साल हज करन मके गई साहु मैं देखया लोग हजरे अस्वद पे चमदे ने अचानक एक सोनी शक्ल वाला काबे च आया हूं लोग हजरे अस्वद छड़ के ओदे कदम पे चमदे ने ना पूछया लोगो ए कौन है लोग आख्या बीबी तेनू नहीं पता हजरे अस्वद नु ते नबी चंद वार चुमे यूं हुसैन है जिनू नबी ने 8 साल चुमया बीबी कह लगी जावे जालिमा दौलत वास्ते नबी दा पुत्र ही ज़बह कर देता है कह लगी हुसैन दी कदर पुछनी है ते जा मक्के ते मदीने पुछ के आवे लांतिया एदा सर दौलत ली उतारे तो कदे हुसैन दा वाल कट के मदीने ले जांदा ना ते मदीने वाले तेनू दौलत च तोल देना सी हुसैन दी कदर जाके मक्के मदीने पुछ कह लगी जा तो बाद मेरा तेरा रिश्ता कोनी बीबी दरवाजे वल टुर पई खौली कह लगा किथे चली अपने बच्चियां दा ख्याल कर मुड़ के कह लगी तू मोहम्मद दे बच्चियां दा ख्याल नहीं कीता मैं तेरे बच्चियां दा की करा ओ बीवी छोड़ के अपने शौहर नु चली गई कह लगी मैं कयामत नु ज़ारा नु मुंह केड़ा वखावां नौजवानों किताबा च लिखा उस दिन तो बाद उस औरत नु किसे वेख्या ही नहीं पता नहीं उन्हें करबला दे बाद केड़े जंगल च जाके हुसैन दे नां दीआं तस्मियां पढ़ के जिंदगी गुजार दी गिरामी कदर हजरात खौली दी ना दुनिया रही ते ना दीन रहा दुनिया भी उजड़ गई आइए मैं हुन बात खत्म कर देवां वरना इत्थे बड़ी तवील यजीद दे दरबार च पहुंचे ना ते इमाम हुसैन दा सर यजीद दे सामने थाल च पेश कीता गया यजीद ने हाथ च उस वेले छड़ी सी उन्हें छड़ी हजरत इमाम हुसैन दे लबां ते जोर नाल मारी हजूर दे साहबी हजरत अबू बरदा रजी अल्लाह तआला असलमी कबीले दे असलम कबीले दे बैठे तड़प गए तड़प फरमा दे ना मारो जालिमा इना होटन में नबी नु चुम दे यजीद कह लगा तू सहाबी ना हुण तो मैं तेरे टुकड़े कर देने आपने फरमाया जालिमा सहाबी दा अदब करना ते ओदा करदा ही नहीं जेड़ा नबी दे मोढ़े ते खेड़ के जवान होए यजीद दे दरबार च ढोल पे वजदे शादियाने पे छोटी फता दे इमाम ज़ैनुल आबिदीन आए नाल सैयद सकीना और तक पर्दे च कैदन बन के आईया यजीद कह लगा नौजवान कौन है लोग आख्या ए हुसैन दा पुत्र है ते अली दा पुत्र है इहदा नाम अली असल अली ज़ैनुल आबिदीन है कह लगा ए अली औसत है इहनू ज़ैनुल आबिदीन कहंदे ने इहनू सज्जाद भी कहंदे ने यजीद कह लगा ए किवें बच गए सैयद सकीना वल वेख के कह लगा बच्ची कौन है चुप रहे इधर अजान की आवाज आई फरमाते ने अजान देने वाले तेनू मोहम्मद की कसम इतने चुप कर जा वो चुप किया यजीद फरमाते ने अजान तेरे नाने का ना कि मेरे नाने का ना
क्योंकि हार दे ओने जिन्ना दा मकसद हार जाए, जित दे ओने जिन्ना दा मकसद जित जाए। नौजवानों, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फिर यजीद दे दरबार चे काफिला लेके मदीने पहुंचे, पता नहीं फिर आके नाने नु किवें करबला दा वाकया सुनाया ते मदीने वाले ते की बीती। ये फिर कदे अर्ज करांगा, उंज यजीद कैंसर हो गया, इनू कैंसर का फोड़ा निकलिया। यजीद कल्ले कमरे दे अंदर रहंदा सी, इतनी बदबू इहदे जिस्म चों आंदी सी कि इहदे पुत्र भी इहदे करीब नहीं सन आंदे। चीखा मार के रोजाना रोंदा सी, आखिर रो रो के चीखा मार के तड़प तड़प के उस कमरे च इहने जान अपनी गिरामी कदर हजरात हलाक कर ली। यजीद कैंसर के फोड़े के नाल इंतहाई तकलीफ न मरिया। इबने ज़ियादा यह हाल होया कि जदों मुख्तार सकफी ने इहदा सर उतारिया ते वेखण वाले कहंदे ने असां वेख्या इक सप इबने ज़ियाद दे नक विचों गुजरदा सी ते मूँह चों निकलदा सी, मूँह चों जांदा सी नक रस्ते निकलदा सी। इन्हां नूं चला के साड़ के ते इन्हां नूं बिल्कुल खाक कर दिता गया ते दुनिया नूं दस्या गया कि दुनिया वालियो, इमामे हुसैन दे करबला दे 6 साल दे बाद करबला दे सारे जितने यजीदी सन सारे कतल कर दिते गए, साड़ दिते गए। क्योंकि जिहड़ा हुसैन दा नाना बने उहदे दुनिया ते भी अग ही उहनूं साड़ दईए ते कयामत नूं भी अग ही उहनूं साड़ेगी। अल्लाह ताला दी बारगाह दुआए, अल्लाह साड़ी हाजरी कबूल फरमाए।